अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, स्वागत है आपका नई वीडियो के साथ। आज हमारे पास सैमसंग का F23 मोबाइल आया है जिसमें के साउंड की प्रॉब्लम है। हम इसमें साउंड बजाते हैं और धीरे धीरे कम हो जाता है। आओ आपको सुनाते हैं। इस तरह से आवाज़ गाइस कम हो जाती है। तो गाइस जितनी बार आवाज़ प्ले करेंगे उतनी बार आवाज़ तेज़ रहेगी, धीरे धीरे कम हो जाएगी। तो गाइस हमारा फ़ोन खुल चुका है। जैसे कि कस्टमर बोल रहा था कि जब से हमने फ़ोल्डर चेंज कराया है, जब से साउंड की प्रॉब्लम आ रही है। तो गाइस जैसे कि मैंने देखा है, ये फ़ोल्डर जो इसमें लगा हुआ है वो वर्जन चेंज है, और अब मैं जो लगा रहा हूँ वो वर्जन इसमें सेम है, M23, और ये इस पे मॉडल नंबर भी लिखा हुआ है। तो गाइस जैसे कि हम देख रहे हैं फ़ोल्डर बिल्कुल सेम है, चलने में भी ठीक ठाक ही है, मगर ये है कि वर्जन चेंज है इसका। अब हम इसका प्रॉपर वाला वर्जन इसमें लगाएंगे। अब ये वाला फ़ोल्डर हम इस पे उतार देंगे। तो गाइस ब्लेड की मदद से थोड़ा आसानी से निकालें ताकि कि ये फ़ोल्डर जो इस पे लगा हुआ है ये भी डैमेज ना हो। तो गाइस अब हमने इसमें नया फ़ोल्डर लगा दिया है। अब हम इसका म्यूज़िक प्ले करते हैं।
तो गाइस देखा आपने, अब हमने इसमें नया फोल्डर लगाया है तो हमारा साउंड अच्छे से काम कर रहा है, ना ही आवाज़ हमारी कम हो रही है। तो गाइज़ हमारा फोल्डर चेंज करने से हमारे साउंड ठीक हो चुके हैं। और गाइज़ हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें।